साईफाई मूवीज हो, मार्वल हो, डीसी हो, कहीं भी तुम लोगों ने देखा होगा एक बहुत बड़ी मिस्टेक्स हमें देखने को मिलती है। देखो भाई, जब भी स्पेस में एक्सप्लोजन दिखाए जाते हैं ना, वहां पर बहुत बढ़िया तरीके से साउंड्स दिखाए जाते हैं, लेकिन रियल स्पेस में ऐसा कुछ भी नहीं होता। रियल स्पेस में अगर कोई एक्सप्लोजन हुआ तो बहुत खामोशी से होगा, कोई साउंड नहीं आएगा। क्या है इसके पीछे का साइंस, चलो जानते हैं। देखो, सबसे पहली बात, इसके पीछे का साइंस छुपा है साउंड के मैकेनिज्म में। साउंड जो है वो कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं है जो किसी भी मीडियम के थ्रू नहीं ज़रूरत पड़ेगी, जो किसी भी मीडियम के बिना ही ट्रैवल कर जाए। साउंड को मीडियम चाहिए क्योंकि साउंड एक मैकेनिकल यानी कि प्रेशर वेव है, और प्रेशर वेव वो इस तरीके से काम करती है कि साउंड जो है वो पार्टिकल्स के थ्रू अपने वाइब्रेशंस को आगे पहुंचाता है, और वही वाइब्रेशंस हमारे कानों तक आती है जिससे हम साउंड को सुनते हैं। साउंड को ट्रैवल करने के लिए एयर, वाटर, मेटल, सॉलिड, कोई भी मीडियम चाहिए होता है। कोई मीडियम नहीं होगा तो प्योर वैक्यूम में जहां पार्टिकल्स है ही नहीं, वहां साउंड ट्रैवल कर ही नहीं पाएगा। अब साउंड क्यों नहीं ट्रैवल कर पाएगा, होपफुली आप लोगों को ये थोड़ी सी चीज़ समझ आई होगी। शॉर्ट में आप लोगों को बस इतना बता देना चाहता हूं कि भाई, साउंड को पार्टिकल्स चाहिए क्योंकि पार्टिकल के वाइब्रेशंस ही तो साउंड है। अगर पार्टिकल्स ही नहीं होंगे तो वाइब्रेशंस कहाँ से होंगे और तो साउंड कहाँ से होगा। बस यही इतनी सी बात है। अगर आप लोगों को फिर भी नहीं समझ आया तो कमेंट में लॉन्ग लिख देना, इस पर एक लॉन्ग वीडियो मैं ज़रूर बनाऊंगा। और अगर आप लोगों को मेरा बनाया हुआ कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इंस्टाग्राम पे देख रहे हो तो फॉलो ज़रूर कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रॉम रोजेंडर।